अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उदयपुर वाला हेल्थ चैनल के साथ मैं हूं प्रोफेसर डॉक्टर इकबाल हुसैन। इस चैनल में हम आपकी सेहत से रिलेटेड इम्पॉर्टेंट टिप्स प्रोवाइड करते हैं और जो आप लोगों के जो बहुत ही आम तौर पे पूछे गए सवालात हैं उनके हम जवाब देंगे। इससे पहले कि आज का टॉपिक हम शुरू करें, अगर अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल का बटन दबा दें। शुक्रिया। आज का हमारा टॉपिक है बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, ये एडिनॉइड से रिलेटेड। अक्सर लोगों को ये सवाल होता है कि एडिनॉइड्स क्या चीज़ हैं, क्या प्रॉब्लम करते हैं और इसको कैसे डायग्नोज़ होगा, इसके क्या साइन एंड सिम्टम्स हैं और इसका इलाज कैसे होगा। तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि एडिनॉइड्स के हवाले से सारे जो आम सवालात हैं उसके जवाबात आपको देंगे। सबसे पहले तो ये सवाल कि एडिनॉइड्स है क्या। एडिनॉइड्स एक तरह के लिम्फॉइड टिश्यूज़ हैं जो कि नाक के पिछले हिस्से के अंदर पाए जाते हैं। और जो लिम्फॉइड टिश्यू क्या होते हैं कि लिम्फॉइड टिश्यू ये हमारी क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बढ़ाने के लिए जो सेल्स हैं ये प्रोड्यूस करते हैं। आम तौर पे जो एडिनॉइड्स हैं वो ये का जो प्रॉब्लम है वो बच्चों में होता है और जब बच्चे स्कूल गोइंग एज के अंदर स्कूल जाना शुरू करते हैं उस एज में ये एडिनॉइड्स बढ़ना शुरू होते हैं और ये बढ़ने के बाद तकरीबन समझ लो कि ये 12-13 साल 14 साल तक बढ़ते रहते हैं और उसके बाद फिर ये थोड़ा रिग्रेस होना कम होना शुरू हो जाते हैं। और इसीलिए ये जो प्रॉब्लम है एडिनॉइड्स का ये इन्हीं एज ग्रुप के बच्चों के अंदर बहुत ज़्यादा कॉमन होता है। अब होता क्या है कि एडिनॉइड्स तो नॉर्मल एक टिश्यूज़ हैं जो कि हमारी क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बढ़ाने के लिए यूज़ होते हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये होता है कि अगर बार बार गले में या नाक में या साइनसेस में इन्फेक्शन हो रहा हो तो उसकी वजह से ये एडिनॉइड्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। बहुत ज़्यादा बढ़ने से क्या होता है कि फिर ये प्रॉब्लम कॉज करना शुरू करते हैं, प्रॉब्लम शुरू कर देते हैं। सबसे पहला प्रॉब्लम तो ये क्या होता है कि ये जो बच्चे को जो सांस लेना है वो मुश्किल हो जाता है, वो नाक से सांस नहीं आती है और बच्चा मुंह से सांस लेता है। तो ये सबसे पहला प्रॉब्लम बच्चों में होता है कि मुंह से माउथ ब्रीदर बन जाते हैं वो लोग। मुंह से सांस लेने की वजह से ओरल हाइजीन ख़राब होती है, गला बार बार ख़राब होता है। ये सारे प्रॉब्लम जो हैं वो उसके मुंह से सांस लेने की वजह से होते हैं। फिर बाज़ दफ़ा क्या होता है कि ये जब बच्चा सो रहा होता है नींद में तो नींद के अंदर उसको सांस बहुत ज़्यादा बंद होता है। नाक तो वैसे ही बंद हो जाती है, अगर मुंह बंद हो जाए तो उस बच्चे का सांस रुक जाता है और सांस रुकने की वजह से बहुत सारे प्रॉब्लम होते हैं। और इसके साथ एक और प्रॉब्लम जो बहुत ज़्यादा कॉमन है वो है खर्राटों का प्रॉब्लम, स्नोरिंग जो है वो का बहुत ज़्यादा शुरू हो जाती है। फिर एडिनॉइड्स के इनलार्जमेंट की वजह से जो एक और प्रॉब्लम होता है कि वो बच्चों के कानों के अंदर उसका अफेक्ट जाता है। कानों के अंदर अफेक्ट क्यों जाता है कि एक ट्यूब होती है जो हमारे नाक के पिछले हिस्से में शुरू होकर कानों में जाती है, जिसको हम मेडिकल टर्म में स्टिशन ट्यूब कहते हैं। और ये जो स्टिशन ट्यूब की ओपनिंग होती है ये बिल्कुल जो एडिनॉइड्स हैं उसके साइड पे होती है। जब एडिनॉइड्स बढ़ते हैं तो ये क्या करता है कि एडिनॉइड्स की जो स्टिशन ट्यूब की ओपनिंग है इसको ये ब्लॉक करता है और ब्लॉक करने की वजह से इसको कानों में प्रॉब्लम होता है, जिसकी वजह से बच्चों की सुनाई भी अफेक्टेड होती है, बच्चों को बार बार कानों में दर्द होता है, बार बार कानों में रिपीटेड इन्फेक्शन भी हो सकता है। तो ये एक दूसरा मसला बहुत इम्पॉर्टेंट है जो कि एडिनॉइड्स के बढ़ने की वजह से होता है। अच्छा,
फिर जैसे मैंने बताया कि बच्चे आमतौर पे जब सो रहे होते हैं और मुंह से सांस लेते हैं और अगर सांस बंद हो जाए तो उसकी वजह से बाज़ दफ़ा ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। उसकी वजह से भी बहुत सारी चीज़ होती हैं कि बच्चा तो नींद से उठ जाता है डर के, डरावने ख्वाब भी बच्चे को आते हैं। और इवन बाज़ दफ़ा बच्चों का एक बहुत बड़ा कॉमन प्रॉब्लम है कि बच्चे बेड वेटिंग करते हैं, यानी बिस्तर में पेशाब जो है वो कर देते हैं। इसकी वजह से ये भी एक प्रॉब्लम इसकी वजह से, एडनॉइड्स की वजह से हो सकता है। इसके अलावा मुंह कॉन्स्टेंटली मुंह खुले रहने की वजह से, मुंह से सांस लेने की वजह से प्रॉब्लम ये होता है कि ख़ास तौर पे जो बच्चों के आगे के दांत हैं, ऊपर के दांत, वो बहुत ज़्यादा बाहर की तरफ निकल आते हैं, इसलिए कि मुंह कॉन्स्टेंटली खुला रहता है 24 घंटे उसकी वजह से। तो इसको हम अपनी मेडिकल टर्म में एडिनॉइड फेसेस कहते हैं, जो टिपिकल एडिनॉइड्स के बच्चों के अंदर होती है। ये तो सारे अब प्रॉब्लम है जो बच्चों के अंदर एडिनॉइड्स के बढ़ने की वजह से होते हैं। अक्सर जो है माँ बाप को इसका जो प्रॉब्लम का है, एडिनॉइड्स का, पता ही नहीं होता। ये सारे साइन सिम्टम्स बच्चों के अंदर हो रहे होते हैं, लेकिन अब उनको अंदाज़ा नहीं होता है कि अब हमने आगे करना क्या है। तो बच्चा अगर मुंह से सांस ले रहा है, खर्राटे ले रहा है, उसके कानों में सुनाई का प्रॉब्लम है, स्कूल से अगर उसको फ़र्ज़ कर लो कि उसकी टीचर की शिकायत आती है कि जी बच्चा कम सुन रहा है, ठीक है, या बच्चों को बार बार कानों में दर्द हो रहा है, ठीक है, तो ये सारे प्रॉब्लम जो हैं अगर हैं तो उस बच्चे को फ़ौरन आपको किसी अच्छे ईएनटी कंसल्टेंट को दिखाना चाहिए, ताकि इसका डायग्नोज हो कि इसके एडिनॉइड्स कहीं बढ़ तो नहीं गए। अब एडिनॉइड्स अगर जब बढ़ जाते हैं तो इसके लिए सबसे पहले तो जो ईएनटी कंसल्टेंट है वो मायना करता है, वो देखता है कि भाई इसके अंदर क्या क्या साइंस मौजूद हैं इनलार्ज एडिनॉइड्स के। और उसके बाद एक बहुत छोटा सा एक एक्सरे होता है, एक आर्म्स एक्सरे, जिसको प्लेन एक्सरे हम कहते हैं, नेक का, वो कराते हैं, जिसके अंदर ये पता चल जाता है कि एडिनॉइड्स बढ़े हैं। इसके अलावा इसका एक देखने का एक और भी तरीका है कि कैमरे के ज़रिए, नाक के ज़रिए कैमरा डाल के बच्चे के नाक के पीछे जो हुदूद बढ़े हुए हैं उसका भी मायना किया जा सकता है, उससे भी पता चल जाता है कि ये एडिनॉइड्स बढ़े हुए हैं। अब ये जब पता चल गया है एडिनॉइड्स बढ़े हैं तो इसमें पहले तो कुछ मेडिसिन्स का रोल है कि अगर उसके इन्फेक्शन को कंट्रोल कर दिया जाए तो ये चांसेस होते हैं कि एडिनॉइड्स कुछ के सिम्टम्स कुछ बेहतर हो जाएं या एडिनॉइड्स थोड़े से रिग्रेस कर जाए। लेकिन अगर ये बहुत ज़्यादा बढ़े हुए हैं और सिम्टम्स बहुत पुराने हैं तो फिर इसको मेडिसिन से आमतौर पर फ़ायदा नहीं होता है, और ऐसी सूरत में फिर एडिनॉइड्स को निकाल दिया जाता है, जिसको हम मेडिकल की इस्तिलाह में कहते हैं एडिनॉइडेक्टमी, यानी कि उसका ऑपरेशन करके एडिनॉइड्स के जो ग्लैंड्स हैं उसको निकाल दिया जाता है। ये एक बहुत छोटा सा ऑपरेशन है जो कि हॉस्पिटल में एक दिन बच्चे को रहना पड़ता है, और इवन बहुत सारी जगहों पे ये डे केयर सर्जरी के तौर पे भी किया जा सकता है। इसमें आमतौर पे एडिनॉइडेक्टमी करने के दो तरीके होते हैं। एक तो जो पुराना तरीका है मुंह के ज़रिए किया जा सकता है, और दूसरा आजकल जो ज़्यादा लेटेस्ट तरीका है वो कैमरे के ज़रिए एंडोस्कोपिक जो है वो रिमूवल वो कर सकते हैं, जो कि नाक के थ्रू कैमरा डाल के उसको हम एडिनॉइड्स को निकाल देते हैं। और सबसे बड़ा फ़ायदा ये कि एडिनॉइड्स निकलने के बाद पेशेंट्स के सिम्टम्स जो हैं बहुत हद तक रिड्यूस हो जाते हैं, बच्चा ऑलमोस्ट नॉर्मल हो जाता है, उसके जो कान के मसले हो रहे हैं वो बेहतर हो जाते हैं, सांस बंद होने का मसला है वो बेहतर हो जाता है। एडिनॉइडेक्टमी जो ऑपरेशन है वो जैसे मैं बताया कि एक छोटा सा ऑपरेशन है, और डे केयर पे भी ये हो सकता है, और आम तौर पे इसकी बहुत ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं होती हैं, और ये बच्चा जो है वो एडिनॉइडेक्टमी के बाद बिल्कुल ठीक हो जाता है। अच्छा, और इसके हवाले से एक और लोगों का बहुत कॉमन सवाल है कि जी इसको ऑपरेशन कराने के क्या नुकसानात हैं। ऐसा जैसे बताया कि बहुत कोई ऐसी कॉम्प्लिकेशन नहीं है, छोटी मोटी कॉम्प्लिकेशंस जो हैं वो हो सकती हैं, जैसे बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो जाए पोस्ट ऑपरेटिवली, या इन्फेक्शन हो जाए, ये सब चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन एज सच कोई बहुत बड़ी कॉम्प्लिकेशन
जो है वो इस ऑपरेशन में नहीं होती है। तो नाज़रीन, ये थी सारी बातें जो एडिनॉइड्स के हवाले से इम्पॉर्टेंट हैं। इंशाल्लाह आइंदा भी हम वीडियोस लाते रहेंगे जो कि कॉमन टॉपिक्स हैं, कॉमन हेल्थ टिप्स हैं उसके हवाले से। अब तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब के बटन को दबा दें और साथ में बेल आइकन को भी क्लिक कर दें। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।